मैं मनीष यादव, भारतीय किसान यूनियन लोकतांत्रिक संगठन का प्रदेश प्रवक्ता व जिला अध्यक्ष लखनऊ। अध्यक्ष जी, बेमौसम बारिश के चलते प्रदेश में बहुत से किसानों का नुकसान हुआ है। इस विषय में क्या कहना चाहेंगे? ये समस्या जो बेमौसम बारिश की है, ये पूरे देश की समस्या है। आज जिस तरीके से कई जिलों से हमारे पास हमारे कार्यकर्ताओं ने, हमारे पदाधिकारियों ने वीडियो और तमाम अन्य सामग्री सोशल मीडिया पर व्हाट्सएप के माध्यम से हमारे पास भेजी हैं। तमाम किसानों की फसलें बर्बाद हो गई, चाहे वो गेहूं हो, चाहे आलू हो, चाहे सरसों, चना, मटर, फल फूल, तमाम तरीके की फसल बर्बाद हो गई है। और हमारे यहाँ भी मलिहाबाद से कई वीडियो आए हैं। आम का बोर जो था, आज रात में जो पत्थर गिरा है, ओलावृष्टि हुई है और आंधी आई है, उसकी वजह से आम का बोर पूरी तरीके से बर्बाद हो गया है, जिससे आम के किसान भी बहुत प्रभावित हुए हैं। और गेहूं की फसल जो तैयार खड़ी थी, जो शायद 15 दिन में कट जाती, आंधी तूफान की वजह से वो भी पूरी तरीके से लेट गई है और खेतों में पानी भर गया है। अभी भी सरकार की एडवाइजरी जारी हुई है कि अगले 72 घंटों में बारिश होने की आशंका है। तो हम समझते हैं कि किसान पूरी तरीके से मौसम को देखकर डरा हुआ, सहमा हुआ, निराश है और सरकार को चाहिए कि तत्काल इस पर उचित कमेटियां गठित करके तुरंत 1 हफ्ते या 10 दिन में किसानों को उचित मुआवजा देने का काम करे। अन्यथा जिस तरीके का नुकसान हम लोग देख रहे हैं गाँव में, क्षेत्र में जिस तरीके का नुकसान देख रहे हैं, उससे लगता है कि तमाम किसान जो है अपनी फसल का नुकसान जो देख पाने में असमर्थ है, जो दुखी हुआ है, वो कहीं न कहीं हम समझते हैं आत्महत्या को मजबूर होगा। सरकार को चाहिए कि तुरंत तहसील और ब्लॉक स्तर पर कमेटियां गठित करके किसानों का जो नुकसान हुआ है उसकी समीक्षा करके उचित मुआवजा देने का काम करें। मीडिया बंधुओं के माध्यम से सरकार तक ये बात पहुंचाना चाहता हूं। आप लोग भी किसानों की अपने माध्यम से जिस स्तर से मदद कर सकते हैं मीडिया के माध्यम से, वो करने का कष्ट करें। बहुत बहुत धन्यवाद।